हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल माई हेल्दी सेल्फ में आपका स्वागत है। मैं हूं नीरज और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुछ लोगों को ज़्यादा ठंड क्यों लगती है, क्या यह एक बीमारी का कारण हो सकता है और इससे बचने के लिए उपाय क्या है। आज हम इस वीडियो में आपको सारे सवालों का जवाब देने वाले हैं। तो आपसे मेरा निवेदन है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको फुल जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर्दी के मौसम में ठंड लगना तो आम बात है, लेकिन अगर आपको कुछ ज़्यादा ही ठंड लगती है तो आपको अब सतर्क होने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा ठंड की वजह से नहीं होता है। हो सकता है शायद आप बीमार हो रहे हों। ज़रूरत से ज़्यादा ठंड लगना, हमेशा आपके हाथ पैर ठंडे रहना और जाड़े के मौसम में स्वेटर्स की 2 से 3 लेयर से कम में आपका काम नहीं चलता है तो आपको एनीमिया, डिहाइड्रेशन, ब्लड सर्कुलेशन की समस्या हो सकती है। जिस तरह से कुछ लोगों को ज़्यादा गर्मी लगती है, उसी तरह से ज़्यादा ठंड लगना भी एक सामान्य क्रिया हो सकती है, जिसके कारणों को जानना काफ़ी ज़रूरी है। ज़्यादा ठंड लगने के लक्षणों की पहचान कर इसका इलाज करवाना चाहिए। यहाँ हम बता रहे हैं आपको ज़्यादा ठंड लगने के कारण क्या हो सकते हैं, क्या आप उपाय करें कि ठंड से बचा जा सके। फर्स्ट नंबर, थायराइड की समस्या। हाइपोथायराइडिज्म एक स्थिति है जब थायराइड ग्लैंड कम एक्टिव होता है। थायराइड ग्लैंड बहुत सारी मेटाबॉलिज्म प्रक्रियाओं के लिए उत्तरदायी है। इसका एक काम शरीर के तापमान को कंट्रोल करना भी है। जाहिर है हाइपोथायराइडिज्म से पीड़ित व्यक्ति ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं, क्योंकि उनके शरीर में थायराइड हार्मोन की कमी रहती है। सेकंड नंबर, ज़्यादा उम्र होना। अधिक उम्र में भी ठंड अधिक लगती है। खासकर 60 साल के बाद व्यक्ति का मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है। इस वजह से शरीर कम हीट पैदा करता है। थर्ड नंबर, एनीमिया। आयरन की कमी से शरीर का तापमान गिरता है, क्योंकि आयरन रेड ब्लड सेल्स का प्रमुख स्रोत है। शरीर को पर्याप्त आयरन न मिलने से रेड ब्लड सेल्स बेहतर तरीके से काम नहीं कर पाते और हमें ज़्यादा ठंड लगने लगती है। फोर्थ नंबर, विटामिन B12 की कमी। विटामिन B12 शरीर के तापमान को नियंत्रित रखने में अहम भूमिका निभाता है। शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने का काम विटामिन B12 का ही रहता है। इस विटामिन की कमी से लाल रक्त की कोशिकाएं पूरे शरीर में ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पाती और परिणाम स्वरूप लगातार ठंड लगती रहती है। पाँचवा, खान पान भी हो सकता है वजन। अगर आप गर्म चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, जैसे ड्राई फ्रूट्स, नॉनवेज, गुड़, बादाम, तो आपको ठंड कम लगेगी। इसके विपरीत ठंडी चीज़ें जैसे सलाद, आइसक्रीम, वेजिटेबल्स, दही ज़्यादा लेने से ठंड ज़्यादा लग सकती है। छठवां, प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को एनीमिया और ब्लड सर्कुलेशन की शिकायत हो जाती है। इस वजह से कई बार ठंड लगने, खासकर हाथ पैरों के ठंडा होने की शिकायत करती है। ये जानते हैं ठंड से बचने के उपाय। अपने आहार में फल, सूखे मेवे और स्प्राउट शामिल करें। तरल पदार्थों का सेवन ज़्यादा करें। जंक फूड से दूर रहें। गेहूं की घास से बने जूस के नियमित सेवन से भी लाभ होगा। फाइबर से भरपूर चीज़ों का सेवन करें। तिल, अश्वगंधा और सरसों के तेल से मालिश करें। गर्म पानी से नहाएं। मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो को देखकर आप अच्छे से समझ गए होंगे कि लोगों को ज़्यादा ठंड क्यों लगती है और इसके बचाव क्या हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी मेरी अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।